आप कभी अपनी छींक को रोकने का प्रयास किए हैं? अगर किए भी होंगे तो अपनी छींक को नहीं रोक पाए होंगे। कभी कभी हम ऐसा सिचुएशन में रहते हैं कि छींकना नहीं चाहते और छींक को दबा देना चाहते हैं, पर क्या करें, छींक भी अपना दम लगा ही देती है कि नहीं भाई, हम तो निकल के ही रहेंगे। अगर आपको कभी भी अपनी छींक को रोकने की ज़रूरत पड़े तो जब आपको महसूस हो कि छींक आने वाला है तो अपनी जुबान के निचले हिस्से से अपने मुंह की ऊपरी हिस्सा को कुछ सेकंड तक जोर से दबाएं। ऐसा करने से आप अपनी छींक पर काबू पा सकते हैं, पर ध्यान रहे सिर्फ ज़रूरी पड़ने पर ही अपनी छींक रोकें, क्योंकि ये हमारी नेचुरल एक्टिविटी है और किसी नेचुरल एक्टिविटी को ज़्यादा डिस्टर्ब करने से कठिन परिस्थितियों का सामना करना पड़ सकता है।